यस हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने एप्लीकेशंस ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन के दो सॉल्व एग्जांपल्स लिए थे, बराबर है? एप्लीकेशंस ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन के दो सॉल्व एग्जांपल्स। अभी एक्सरसाइज है 8.6 ऑन पेज नंबर 170, पेज नंबर 170, एक्सरसाइज 8.6, इसका पहला एग्जांपल। ये किताब अगर आपके पास होगा तो किताब से वो एग्जाम्पल लिख लेने का, ठीक है? या फिर जिस वक्त ये वीडियोज आपके पास पहुंचेंगे उस वक्त मैं इसके वीडियो भेज दूंगा आपको, ठीक है? एग्जाम्पल से आप देखो, ये एग्जाम्पल, इन ए सर्टन कल्चर ऑफ बैक्टीरिया द रेट ऑफ इंक्रीज इज प्रोपोर्शनल टू द नंबर प्रेजेंट। If X denote the number of bacteria, if X denote the number of bacteria, जैसे हमने पहला एग्जाम्पल लिए थे, then rate, that is dx by dt, is proportional to the number of bacteria present at that time. Now it is found that the number doubles in 4 hours. It is found that the number doubles in 4 hours. Means initially, when p is equal to zero, bacteria original number is say capital N. ठीक है, उसके बाद it is found that the number doubles in 4 hours. अब ये कंडीशन से एक कांस्टेंट मिलेगा, दूसरे कंडीशन से दूसरा कांस्टेंट मिलेगा, और बाद में लास्ट के यानी रिजल्ट, बराबर है? अब सेकंड कंडीशन क्या है? इन 4 आवर्स सेकंडली और अगेन और नेक्स्ट कुछ भी लिख सकते हैं। अगेन when t is equal to 4 hours, x is equal to doubles of this original number, that is x is equal to twice n. अब ये second condition से दूसरी constant, दूसरा constant मिल जाएगा आपको, आगे ख्याल में। Problems easy है, same type के problems है यहाँ। अभी लिखना कैसे? Let small x is equal to number of bacteria present in time t, number of bacteria present in time t. Therefore, dx by dt is directly proportional to x. Therefore, dx by dt is equal to k times x. What is k? K is constant. ये equation 1 तक सभी इसमें common रहेगा, बराबर। उसके बाद क्या करते हैं हम? वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लाते हैं। देयरफॉर dx अपॉन x इज इक्वल टू k टाइम्स dt एंड दिस इज आवर वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म। देन ऑन इंटीग्रेटिंग, देयरफॉर ऑन इंटीग्रेटिंग we get integral of dx upon x is equal to k times integral of dt plus constant c, or here we write this as c1. Therefore, integral of left hand side is log of x is equal to, this is k times integral of dt, or 1 times dt is d plus constant c1, or
this is x is equal to e raised to the power k times t plus what c1. And this is simplified. This is e raised to the power k times t into e raised to the power c1. And since e raised to the power c1 is constant, so put this constant by some other constant. Therefore, this is c times e raised to the power k times t. Call this an equation 1. ये सभी इसमें सेम रहेगा, सिर्फ यहाँ फंक्शन चेंज होगा. बैक्टीरिया में हमने x से डिनोट किए, तुम आप कोई भी इससे डिनोट कर सकते हैं. एक तो इन टर्म्स ऑफ p से डिनोट कर सकते हैं, इन टर्म्स ऑफ छेड़ से डिनोट करते कर सकते हैं, या इन टर्म्स ऑफ सब n से डिनोट कर सकते हैं. ठीक है, कोई भी अल्फाबेट से हम डिनोट कर सकते हैं, एक तो कैपिटल अल्फाबेट से या स्मॉल अल्फाबेट से हम डिनोट कर सकते हैं. बराबर है. उसके बाद अब पहली कंडीशन कौन सी है, इनिशियली when p is equal to 0, small x is equal to capital. Now putting these values in equation 1, therefore equation 1 becomes capital N is equal to c into e raised to the power 0, and e raised to the power 0 is 1, therefore we get for constant c. So capital N is equal to constant C. अब ये भाई equation 1 में पुट करो, therefore equation 1 becomes x is equal to C is capital N into e raised to the power k times t. ये हो गया अपना equation 2. बाद में second condition से ये k की value मिलेगी. Again और next और सेकंड में कुछ भी लिख सकते हैं. सेकंड कंडीशन क्या है, when p is equal to 4, x is equal to what, twice n. The number of bacteria doubles in 4 hours. That is when p is equal to 4, x is equal to twice n. अब ये वैल्यू इक्वेशन 2 में पुट करेंगे, देयरफॉर इक्वेशन 2 बिकम्स ट्वाइस एन इज इक्वल टू एन इनटू ई रेज टू द पावर टी इज 4, सो दिस इज 4 टाइम्स के. अब ये एन कैंसिल हो जाएगा, देयरफॉर 2 इज इक्वल टू ई रेज टू द पावर 4 टाइम्स और 4 टाइम्स के. अगर e अगर हमने इलिमिनेट किए तो ये क्या होगा, log of 2 is equal to 4 times k. Therefore k is equal to 1 by 4 into log of 2. 1 by 4 into log of 2. अब ये k की वैल्यू हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे. बराबर है. यहां देखो, एक कंडीशन से सी की वैल्यू मिलेगी, दूसरी कंडीशन से हमारे को के की वैल्यू मिलेगी. अब ये वैल्यूज हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे, बाद में आता है रिजल्ट का पार्ट. बराबर है. हाँ देखिए, अभी वी आर पुटिंग द वैल्यू ऑफ के इन इक्वेशन 2, देयरफॉर इक्वेशन 2 बिकम्स एक्स इज इक्वल टू एन इंटू ई रेज टू द पावर के की वैल्यू पुट किया हमने, सो दिस इज पी बाई 4 इंटू वॉट, लॉग ऑफ 2. बराबर है. उसके बाद देखो, फाइंड द नंबर ऑफ टाइम्स द बैक्टीरिया इज इंक्रीज. फाइंड द नंबर ऑफ टाइम्स द बैक्टीरिया इज इंक्रीज, यानी हमारे को x की वैल्यू निकालना है इन 12 आवर्स. इन 12 आवर्स दैट इज t इज इक्वल टू 12 दिया है. नाउ नेक्स्ट, व्हेन t is equal to 12, when t is equal to 12, we have to find the value of x. x के आगे question mark. अब ये values equation 3 में put करो, therefore equation 3 becomes x is equal to n into e raised to the power t की value at 12, so
So this is 12 by 4 into log of 2. अब इसको सिंप्लीफाई नहीं किए तो भी x की वैल्यू मिल गई, बाकी log of 2 की वैल्यू मिल गई है, यानी वो पुट करने की जरूरत नहीं, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई नहीं किए तो भी हम रिजल्ट लिख सकते हैं, या फिर यहाँ नेक्स्ट स्टेप देखो, x is equal to n into e raised to the power this is 3 into log 2, ये हो गई x की वैल्यू। अब सबसे आखिरी में रिजल्ट लिखने का, रिजल्ट कैसे लिखेंगे, when t is equal to or after 12 hours the number of bacteria present will be n into e raised to the power 3 into log of 2. So after 12 hours the number of bacteria present will be n into e raised to the power 3 into log of 2. ये हो गया रिजल्ट के ऊपर एक मार्क, ये चार मार्क के लिए प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। यस, अब सेकंड एग्जांपल देखो, उससे मैं कहा इफ द पॉपुलेशन ऑफ ए टाउन इंक्रीजेस एट द रेट प्रोपोर्शनल टू द पॉपुलेशन एट दैट टाइम, इफ कैपिटल पी डिनोट द पॉपुलेशन ऑफ ए टाउन इन टाइम टी, देन हियर व्हाट इज गिवन, डीपी बाय डीटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पी। उसको बाद में सॉल्व करने के बाद इक्वेशन वन मिलेगा, इक्वेशन वन कैसे मिलेगा, पी इज इक्वल टू सी इंटू ई रेस टू द पावर के टाइम्स टी, बराबर है। उसके बाद कंडीशन देखो, इफ द पॉपुलेशन इंक्रीजेस फ्रॉम 40,000 टू 60,000 इन 40 इयर्स, मीन्स इनिशियली व्हेन टी इज इक्वल टू जीरो पॉपुलेशन विल बी अबाउट 40,000 से 60,000 इंक्रीज हो रहा पॉपुलेशन, यानी स्टार्टिंग में पॉपुलेशन कितना था 40,000, मीन्स व्हेन टी इज इक्वल टू जीरो पॉपुलेशन विल बी 40,000, इज इट क्लियर, आगे ख्याल में। उसके बाद पॉपुलेशन इंक्रीजेस फ्रॉम 40,000 टू 60,000 इन 40 इयर्स, दैट इज सेकंड कंडीशन क्या हो गई, व्हेन टी इज इक्वल टू 40 पॉपुलेशन पी इज इक्वल टू 60,000, ये सेकंड कंडीशन से के की वैल्यू मिलेगी। बाद में रिजल्ट देखो, व्हाट विल बी द पॉपुलेशन इन अनदर 20 इयर्स, अनदर 20 इयर्स means including 40 years, so 40 plus 20 that is 60 years में हमारे को population निकालना है, बराबर है। अब देखो, let capital P be the population of a town in time t, therefore dp by dt is directly proportional to what t, बराबर है। अब बीच में का सॉल्व करने का आपने सेम पैटर्न बना, इक्वेशन वन लिखता हूं मैं, p is equal to c into e raised to the power k times t, on this equation 1. ये बीच में की स्टेप आपने लिखने की, this is homework for you. We reduce the given equation in terms of variable separable form, then on integrating, then we get t is equal to c into e raised to the power k times t. यहाँ दो constant है c और k, ये दोनों कॉन्स्टेंट निकालना है विद दिस टू कंडीशंस। सो पहली कंडीशन कौन सी है, इनिशियली
initially when t is equal to 0, initially when t is equal to 0, population p is equal to 14,000. Now putting this value, therefore equation 1 implies 40,000 is equal to c into e raised to the power 0, and e raised to the power 0 is 1, therefore we get what c. आपके c की वैल्यू इक्वेशन 1 में पुट करेंगे, देयरफॉर इक्वेशन 1 इक्वल्स p इज इक्वल टू 40,000 इनटू e रेज टू द पावर a टाइम्स c, ये हो गया इक्वेशन 2। बाद में सेकंड कंडीशन, आगे सेकंड कंडीशन क्या है, व्हेन t इज इक्वल टू, when t is equal to, यहां देखो सेकंड कंडीशन क्या है, if the population increases from 40,000 to 60,000 in 40 years, that is when t is equal to 40, population p increases to 60,000, अब ये वैल्यूज फिर से इक्वेशन 2 में पुट करेंगे, therefore equation 2 becomes, therefore equation 2 implies, kya hoga equation 2, p is equal to, p is 60,000 is equal to 40,000 into e raised to the power k times t, t is 40, so this is 40 into what, k, yahan k ki value nikala apne ko, बराबर है, सो फर्स्ट ट्रांसफर दिस 40,000 टू लेफ्ट हैंड साइड, देयरफॉर 60,000 अपॉन 40,000 इज इक्वल टू ई रेज टू द पावर 40 के। अब यहां क्या बचेगा, ये सब जीरो कैंसिल हो जाएंगे, वी गेट 6/4, 6/4 मींस 3/2 is equal to e raised to the power 40 k, ठीक है, अब यहां से e अगर eliminate किए तो यहां क्या आएगा, 40 k is equal to log of 3/2, log of 3/2, therefore k is equal to 1/40 into log of 3/2, log of 3/2, is it clear? अब ये k की वैल्यू हम इक्वेशन 2 में पुट करेंगे, therefore इक्वेशन 2 becomes, इक्वेशन 2 क्या है, p is equal to 40,000 into e raised to the power k times, that is p by 40 into log of 3/2, हाँ, अब इसको सॉल्व करते हैं, उसके बाद यहां अंडर रूट ऑफ 3/2 की वैल्यू दी है, अंडर रूट ऑफ 3/2 की वैल्यू दी है, आप देखो यहां t की वैल्यू निकालना है, यस सॉरी यहां p की वैल्यू निकालना है, t दिया है, इन अनदर और आफ्टर आफ्टर 20 इयर्स, after 20 years, that is p is equal to, that is p is equal to 40 plus 20 is equal to 60 years, we have to find the value of p. Find the population in after 20 years, that is including 40 years, previous 40 years, so t will be what, 40 plus 20 is equal to what, 60 years. अब ये वैल्यू पुट करेंगे हम, therefore equation 3 implies, कौन इज इक्वेशन 3, इक्वेशन 3 में वैल्यू पुट की,
So P is equal to 40,000 into e raised to the power t is 60 upon 40 into log of 3/2. I'm going to solve it. Yes. Therefore, P is equal to 40,000 into e raised to the power 60/40, that is 3/2, into log of 3/2. Barabar? Or this is equal to 40,000 into e raised to the power log of 3/2 raised to the power 3/2. ये कॉन्स्टेंट फैक्टर इसके पावर में चले गए. उसके बाद e raised to the power log of a is a itself, therefore this is 40,000 into this is 3/2 raised to the power 3/2, or this is again 40,000 into यहां पावर 3/2 है. ठीक है, हम इसको कैसे लिख सकते हैं? यहां देखो 3/2 रेज टू दी पावर 1 इंटू 3/2 रेज टू दी पावर 1/2. सी द बेस इज सेम, वी एड देयर पावर, सो 1 + 1/2 दैट बिकम्स 3/2. नाउ ये इसका पावर है 1/2, यानी ये फैक्टर क्या हो गया? रेडिकल साइन हो गया. बराबर. उसके बाद यहां देखो दिस इज 40, ये 2 है नीचे में, 2 डिवाइडेड और 40 डिवाइडेड बाय 2 दैट बिकम्स 20,000 इनटू 3 दैट इज व्हाट 60,000 इनटू अंडर रूट ऑफ 3/2. अब ये अंडर रूट ऑफ 3/2 की वैल्यू गिवन दी है, जो वैल्यू दी है वही वैल्यू लेने की, बट अंडर रूट ऑफ 3/2 इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 3/2 इज इक्वल टू 1.2247. अब देखो यहां लॉग टेबल में, अगर लॉग टेबल से वैल्यू निकाले तो ये वैल्यू दूसरी आ सकती है, कैलकुलेटर से वैल्यू निकाले तो वो दूसरी आ सकती है, और बहुत सारे टेबल्स हैं, वो टेबल से अगर कैलकुलेट की हमने वैल्यू वो अब दूसरी आ सकती है. किताब में या एग्जाम में जो वैल्यू दी होगी वही वैल्यू कंसीडर करके उसको सॉल्व करना. ठीक है, अब ये वैल्यू हम करेंगे, देयरफॉर P इज इक्वल टू 60,000 इनटू 1.2247. अब ये वैल्यू कैलकुलेट करने की. ठीक है, उसके बाद रिजल्ट लिखने का. रिजल्ट क्या लिखेंगे? आफ्टर 60 इयर्स द पॉपुलेशन विल बी, जो भी यहां कैलकुलेशन आएगा वो पॉपुलेशन लिखने का आगे करना. ठीक है, हाँ देखो अभी थर्ड एग्जांपल, वही एक्सरसाइज 8.6 पेज नंबर 170 थर्ड एग्जांपल. द रेट ऑफ ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया इज प्रोपोर्शनल टू द नंबर प्रेजेंट. If initially there were 1000 bacteria, initially there were 1000 bacteria, that is when t is equal to 0, x is equal to 1000, and the number doubles in 1 hour, that is when t is equal to 1, x is equal to 2 times 1000, that is 2000. They find the number of bacteria after 5/2 hours. उसके बाद यहां अंडर रूट ऑफ 2 की वैल्यू दी है 1.414. अगर ख्याल में ठीक है, एक एग्जांपल मैं सॉल्व करके देता हूं. चौथा एग्जांपल, फोर्थ एग्जांपल आपने सॉल्व करने का, फिफ्थ एग्जांपल बहुत लेंदी है उसको छोड़ देने का. ठीक है, थर्ड एग्जाम्पल मैं सॉल्व करके देता हूँ, फोर्थ एग्जाम्पल आपने घर में सॉल्व कर लिया. ठीक है, अब देखो यहाँ थर्ड एग्जाम्पल,
पेज नंबर 170. The rate of growth of bacteria late small x is equal to number of bacteria present, number of bacteria present in time t. Therefore, dx by dt is directly proportional to x. Therefore, after solving this, we get यहाँ solve करने का. This is homework for you. बाद में यहाँ function मिलेगा आपको x is equal to c into e raised to the power k times t. Call this as equation 1. बाद में initially when t is equal to 0, number of bacteria present is 1000. ये वैल्यू बुक किया हमने. Therefore, equation 1 implies 1000 is equal to c into e raised to the power 0. And e raised to the power 0 is 1, therefore we get what? C. अब ये c की वैल्यू फिर से इक्वेशन 1 में पुट की. Therefore x is equal to 1000 into e raised to the power k times t. Call this equation 2. अब सेकंड कंडीशन देखो. And the number doubles in 1 hour. Again, when t is equal to 1, number of bacteria present is double, that is 2 times 1000 is equal to what? 2000. अब ये values equation 2 में put करेंगे. Therefore, equation 2 implies x is 2000 is equal to 1000 into e raised to the power k times t. T is 1. Therefore, we get e raised to the power k. Ab get 2000 upon 1000 ho jayega. Therefore, this is 2000 upon 1000 is equal to e raised to the power k. Means 2 is equal to e raised to the power k. Therefore, k की वैल्यू क्या आ गई? Therefore, k is equal to log of 2. K is equal to log of 2. अब ये k की वैल्यू equation 2 में put करेंगे. Therefore, equation 2 implies equation 2 क्या है? X is equal to 1000 into e raised to the power yes k times t. K is log 2, so this is k times t into log 2. T into log 2. अब पहले इसको सिंपलीफाई करेंगे. Therefore, this is 1000 into e raised to the power log of 2 raised to the power t. And e raised to the power log of 2 raised to the power t is what? 2 raised to the power t. Therefore, this is 1000 into e raised or into 2 raised to the power t. ठीक है, ये हो गया x की वैल्यू. कॉल दिस इक्वेशन 3. बाद में x निकालना है, t दिया है. यस, अब देखो रिजल्ट का पार्ट. नेक्स्ट, व्हेन t इज इक्वल टू 5/2 आवर्स, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ x, नंबर ऑफ बैक्टीरिया निकालना है. ये वैल्यू हम इक्वेशन 3 में पुट करेंगे. देयरफॉर इक्वेशन 3 बिकम्स क्या होगा? इक्वेशन 3, x इज इक्वल टू 1000 into
2 raised to the power 5 by 2। आप देखो यहां दिस इज 1000 इंटू 2 raised to the power 2 इंटू 2 raised to the power 1 by 2। दिस 5 by 2 कैन ऑल्सो रिटेन एज 2 raised to the power 2 इंटू 2 raised to the power 1 by 2। सी द बेस इज सेम, वी एड देयर पावर्स, सो 2 plus 1 by 2 that becomes 5 by 2. Now here the power of 2 is 1 by 2. That is, this factor is in radical sign. अब ये under root of 2 की value भी है. बराबर है, यहाँ देखो 2 raised to the power 2 becomes 4. So this is 4000 into 2 raised to the power 1 by 2, that is under root of 2. अब under root of 2 की value भी है, पर under root of 2 is equal to under root of 2 is equal to 1.414. ये वैल्यू हम करने की, therefore x is equal to 4000 into 1.414। ये कैलकुलेशंस आपने करनी थी, ठीक है। उसके बाद यहां रिजल्ट लिखने का, रिजल्ट कैसे लिखेंगे, आफ्टर 5 by 2 hours, the number of bacteria present will be, जो भी calculations आए थे, वो calculations यहाँ पे result is important। अगर करने आप देखो, एक problem इसमें का, चौथा problem आपने घर में solve करने का, चौथा problem है population का, same pattern के problems है, ठीक है। अगर मान लो उसमें कोई दिक्कत जाती है, डिफिकल्टी जाती है, तो वो प्रॉब्लम मैं सॉल्व करके दूंगा आपको। अब ये आप पूरा डिफरेंशियल इक्वेशन खत्म हो गया, ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन खत्म हो गया। अब नेक्स्ट पीरियड में हम पहले लेंगे बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन एंड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। उसके बाद और एक चैप्टर बचता है LPP, that is linear programming problems, ठीक है। तो नेक्स्ट पीरियड में हम पहले स्टार्ट करेंगे बायनोमियल एंड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। ओके, थैंक यू।